आज गन से पेंट करके दिखाऊं। और ये कोई ऐसी वैसी गन नहीं है, इसमें गोलियों की जगह निकलती है ग्लू, और इसी ग्लू की हेल्प से मैं आज पेंट करने वाली हूँ। अब तक तो आपको पता चल ही गया होगा कि मैं क्या बना रही हूँ, और नहीं पता चला तो मैं ही बता देती हूँ। तो आइडिया ये है कि बारिश की बूंदें गिरी है खिड़की पे, और बाहर से देखने पे घर के अंदर की लाइट्स तो दिख रही हैं, लेकिन थोड़ी धुंधली धुंधली सी। और ऐसे मौसम में खिड़की पे फूंक मार के अपनी उंगलियों से एक हर्ट अगर आपने भी बनाया है तो ये पेंटिंग है आप जैसे कला